अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो आज हमारे पास आई है किया की सेराटो। तो क्या हो रहा है ना, क्रैंक हो रहा है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा है। ठीक है, तो अभी हम लोग कंप्यूटर लगा के इसको चेक करते हैं कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है, तो कंप्यूटर लगा के चेक किए तो इसमें आ रहा है कि क्रैंक सॉफ्ट पोजीशन सेंसर ये सर्किट। ठीक है, तो इसमें प्रेजेंट में कोड आ रहा है, तो इसको हमने चेक करेंगे। चेक करने से ये सेंसर ख़राब है, क्रैंक सेंसर। ओके, तो इसको अभी हम लोग चेंज करते हैं। चेंज करने के बाद चेक करते हैं गाड़ी कैसा है। तो चेंज कर दिया हमने इसको। चेंज करने के बाद अब इसको गाड़ी क्रैंक करके देखते हैं। ये पुरानी वाला सेंसर है। ठीक है, तो अभी गाड़ी नीचे करते हैं। नीचे करने के बाद इसको अभी चेक करते हैं स्टार्ट करके। इसका कपड़ा निकला हुआ है, कपड़ा लगा देने के बाद फिर स्टार्ट करते हैं। अभी स्कैन एक बार करके डाटा क्लियर कर देंगे। ठीक है, तो गाड़ी स्टार्ट करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी पूरे एक सेल्फ में स्टार्ट हो जा रही है। तो मसला ये सेंसर की थी, तो इसको चेंज कर दिया, खत्म हो। अल्हम्दुलिल्लाह।